सो गाइस व्हाट्स अप एवरीबॉडी, सारे भाई राम राम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज का सीन ऐसा है कि हम जा रहे हैं ऑफ रोडिंग करने, जहाँ पे होने वाली है बहुत सारी गाड़ियाँ। तो व्लॉग में बने रहो। और फिलहाल हमें दी होटल युवराज ग्रैंड पर, और वहाँ पे हम कर रहे हैं ब्रेकफास्ट। ये मेरे साथ खड़ा हुआ है यश, जो कि ऑलरेडी अपने वो है वो हमेशा कॉल पे बिजी, प्रिंसू जायसवाल। तो अभी होटल पे आए ना, ऐसा कुछ सीन है। आप फटाफट से गाड़ी से निकलते हैं, कुछ ब्रेकफास्ट करते हैं और उसके बाद बताते हैं क्या क्या सीन है। तब तक ये बने रहो। सो यप गाइस, दिस इज़ वो द सीन राइट नाउ। और ऐसी कुछ हमारी गाड़ी की लाइनअप है। ये हमारी फॉर्च्यूनर, वो गाड़ी है पजेरो, उसके पीछे है उनके साथ जहाँ हटा रहे हैं, और ये है एक मिस्टबूशी। और एक हिलेक्स। क्या है गाड़ी का प्रोनाउंसिएशन? बीचों बीच पड़ा हुआ है पेड़। तो हम जा रहे हैं नॉर्मली पेड़ हटाने, और देखते हैं क्या कैसा सीन होता है, फिर बताते हैं। और मारते हुए भैया वहाँ से ट्राई कर रहे हैं। मेरे हिसाब से अब वो टूट जाएगा बीच से। यार एंगल बहुत इंपॉर्टेंट है, पावर कितनी भी लगा लो सही, लेकिन अगर नहीं लगेगा तो कैसे? नहीं, लेकिन अगर वो बीच में फिर भी गाड़ी निकलने में दिक्कत होगी। वो इतना तो रहेगा ही ना, वही बोल रहा हूँ, वो बीच वाला तो उसको थोड़ा तो खिसकाना पड़ेगा ही पड़ेगा। बट वी कैन पुल दैट ऑफ, इतना तो अपन खींच। हाँ, यहाँ से या फिर वहाँ से पकड़ ले पीछे से गाड़ी। गया ताकत तो है। फ्लेक्स कर बॉडी दिखाई। क्या बात है। ये तो गया। फाइनली इधर का तो गया। अब वो वाले बस हटाना है तो वो हटा लेंगे आराम से। तो गाड़ी वही है, वाला तो हटा देंगे। लाइनअप ये पजेरो, जिमनी गाड़ी को और आधी रोड पे। अभी हम पूरी लेके ही नहीं आए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा अड़ रहा है बीच में। और अभी इसके बाद ना एक प्रॉब्लम और है, वो वहाँ पे आधे रास्ते में और पड़ा हुआ है, और पूरी ऑडियंस है हमारे साथ में पेड़ हटवाने के लिए। 3000 who's later. मैं पता है कैसे व्लॉग शूट कर रहा हूँ गाइस, देख लो, स्पाइडरमैन बन गया। और तुम इसको ना कम से कम नहीं तो 1000 लाइक्स तो दिलवा ही देना। व्यू नहीं आ रहे उतने। क्या हो गया? होते ही खत्म हो गया ये वाला पजेरो तो शुरू।
36 पेड़ में बात। या come on हाँ ब्लॉग बनना है Few moments later. सही है उनको बोलना सीधा ही आए सीधे ही लेके आने बोल रहे हैं। पीछे पत्थर डाल। Penny got a lamb truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera. She a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a poop wetter than Niagara. To my dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, falling my teeth. None of them with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah. Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with authority, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah, Abu Dhabi with a Minutes later. हम आ रहे हैं यहाँ पे मैगी। हाँ हलवाई जी भैया वीडियो बना देंगे आप। बैठे हुए अभी हमारी हो गई है पूरी पिकनिक चालू। कुछ फोटोग्राफ करवा रहे हैं, कुछ लोग मैगी बना रहे हैं, भैया जिससे में गोच भी है और हमारा ये सीन चल रहा है और हमारे यहाँ सारी हो रही है इतना कुछ चल रहा है। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ।